रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स। अल्लाह ताला हम सब पर अपना ख़ास रहम करम और फजल करे, गैब के ख़जानों से हमेशा हमेशा रहने वाला रोज़ी रिज़्क़ दे, कमाने वालों की खैर, खाने वालों की खैर, राह मुसाफिरों की खैर, खैर से अपने काम पर जाएं और खैर खैरियत से वापस आकर अपनी फैमिली में खुश बाश बैठे खाएं पिएँ इंजॉय करें। तो आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ। 2 दिन से मैं लाइव प्रोग्राम में बता रही थी कि मैं आपको ज़बरदस्त चाय बनाने का तरीका बताऊँगी जो कि फ्लू, खांसी, दमा, बुखार, इसके लिए गले में इची होती हो उसके लिए नहायत ही मुफीद ये टोटका है, चाय बनाने का तरीका है। इसमें क्या क्या चीज़ें डलती हैं, इसमें हस्बे ज़रूरत दूध होगा। दूध ये मैंने 3 कप बनाने हैं, तो इसको मैं तकरीबन 1.5 कप पानी का डालूँगी और 1.5 कप ही दूध का डालूँगी, तो बन गया ना 3 ये चीज़। और हस्बे तो आप चीनी डालें या आप शहद डाल दें, ठीक है। और उसमें तकरीबन 1 इंच का टुकड़ा जो कि मैं इस पे कद्दूकश करूँगी। ये मैं अक्सर हलवा भी बनाया था गाजरों का, इससे किया था, फिर मैंने पकोड़े बनाए थे इससे किया था, लेकिन बारीक जब करना हो, रायता बनाना हो तो फिर ये इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इसको इस्तेमाल करके इसमें जो भी निकलेगा उसको फिर हम वो सारा कुछ पानी के अंदर डिज़ोल्व कर लेंगे। और तकरीबन 2 सब्ज़ इलायचियों का पाउडर मैंने इसके अंदर डाला। अगर आपके पास पाउडर है तो पाउडर डालें, अगर नहीं है तो इलायची 2 बारीक कूट के वो डाल दें। और तकरीबन 1 कप के अंदर तकरीबन आधी चम्मच ये चाय की जाती है। मैं इसमें 3 चाय की कप बना रही हूँ, तो इसमें मैं 1.5 डालूँगी, ठीक है। तो उधर मैंने दूध को पकने के लिए रख दिया हुआ है, इधर मैं पानी डाल के रखने लगी हूँ। ये बहुत मज़े की चाय बनती है। जब आपने इसको चाय को पीना ना, तो फिर जो आप आम रूटीन में चाय पीते थे ना, वो कहेंगे कि नहीं हमने ये नहीं चाय पीनी, हमने ये वाली चाय पीनी है। ये इतनी ज़बरदस्त चाय बनती है, ठीक है। अब मैं ये पानी बॉयल होता है, उतनी देर तक ये दूध बॉयल हो जाएगा। मैं ये इसको कद्दूकश करके तो फिर मैं आपसे मिलती हूँ, ठीक है। इसको आपने ऐसे करना है, ये इतना बारीक बन जाता है जिस तरह बाल नहीं होता, ये इस तरह बन जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखें, ये देख रहे हैं ये कितना बारीक बना। ये जो है ना ये मोटा बनता है, ये मोटा है, ये उससे बारीक है, इससे बारीक और है जो कि रायता वगैरह बनाने में काम आता है, ठीक है। ये मैंने कद्दूकस कर लिया और ये 3 कपों के अंदर 1 खाने का चम्मच ये मैंने इसमें डाल दिया। इसको डाल के तकरीबन मैं 2 मिनट बॉयल करूँगी, ठीक है। उसके बाद फिर मैं डालती हूँ सब्ज़ इलायची का पाउडर। ये सब्ज़ इलायची का पाउडर, और ये इसमें चाय 1.5 चम्मच चाय का। इसको बॉयल आता है तो फिर डालती हूँ चीनी। आपने डालनी है चीनी डालें, अगर हनी डालना है तो हनी डालें, लेकिन मैं चीनी ही डालूँगी। चीनी के लिए 1 कप के अंदर 1/3 कप डलती चम्मच, और मैं इसमें ये 2 चम्मच डालूँगी, 2 चम्मच ओनली। अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं, आपका टेस्ट है जिस तरह आप मुनासिब समझते हैं, ठीक है। ये पकना शुरू हो गया है, इसको तकरीबन 1.5-2 मिनट हो गए पकते हुए। अब यहाँ पर आके मैं ये दूध इधर भी मैंने बॉईल करने के लिए रखा हुआ था। ये इसमें मैं पहले 1.5 पानी डाला था, अब ये 1.5 दूध का डालूँगी। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इतनी ज़बरदस्त चाय बनती ना, जब आपने ये पीनी है ना तो फिर कहेंगे नहीं हमने अब कुछ नहीं पीना, यही हमने पीनी है। और अब मैं पकाऊँगी तकरीबन 1-1.5 मिनट पका के, फिर इसको मैं दम दूँगी। ये देखें इसको बॉयल आना शुरू हो गया। अब इसकी मैं फिटाई करूँगी ऐसे। जितना आप इसकी फिटाई करेंगे ना चाय में, उतना ही मज़ा टेस्ट आएगा। और ये आपको पता है कि जब मौसम चेंज होता है, जैसे अब सर्दी हैं तो सर्दी हवा में खुनकी होती है, और जो अस्थमा का मरीज़ होते हैं जिसे दमा कहते हैं, तो उनके लिए बड़ी प्रॉब्लम होती है। उनको फिर खांसी आती है, अपना फेफड़ों में प्रॉब्लम हो जाती है, खांसी ज़ुकाम,
तो उसके लिए ये चाय बहुत ज़बरदस्त है। ये दिन में 2 मरतबा लाजमी पिएँ इंशाल्लाह ताला। इसके पीने से जो खांसी वगैरह, गले में जो भी खराश वगैरह आती है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ये तकरीबन अब 2 मिनट हो गए थे इसको बॉयल करते हुए। अब मैं इसका फ्लेम ऑफ करके तो 2 मिनट के लिए दम, मतलब 1-1.5 मिनट के लिए दम दूँगी। उसके बाद फिर मैं डिश आउट करके दिखाऊंगी। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आएगी तो आपने लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना प्लीज़ प्लीज़। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। ये मैंने ढक दिया है और अब इसको हल्की आंच पे मैंने, ये देखें बिल्कुल हल्की आंच है, तो इसको मैंने 1 मिनट दम पे देना है। उसके बाद फिर मैं इसको डिश आउट करूँगी ये कपों के अंदर। ये देखें ज़बरदस्त कलर आया और मैंने इसको टेस्ट भी करके देखा चम्मच के साथ, बहुत ज़बरदस्त। तो कपों में डाल रही हूँ। आप इसको आज ही बना के पिएँ, फिर मुझे कमेंट्स में मुझे बताएं कि हाँ वाकई ये बहुत मज़े की बनी है। ठीक है, तो जी अक्सर लोग जो है ना वो केटल के अंदर डाल लेते हैं। मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आपने उसी वक्त पीनी है तो फिर आप केटल में डाल दें। अगर आपने घंटा 2 घंटे बाद पीनी है तो फिर आप प्लीज़ केटल के अंदर ना डालें। केटल वाली चाय का टेस्ट जो है ना वो चेंज हो जाता है। फिर बेहतर यही है कि आप ताज़े के ताज़ा बनाएं और इंजॉय करें। ठीक है, मेरी जो भी वीडियो हो आपने उसको स्किप नहीं करना। तो आज फिर मैं आपको बता रही हूँ कि आज मैं 6 बजे ऑनलाइन लाइव ऑन होंगी। तो आपसे गुजारिश है कि आप मेरे से मैसेज के ज़रिए बातचीत कर सकते हैं। आज के दिन मैं 6 बजे ऑनलाइन होंगी। ठीक है, तो अदरवाइज़ आगे जो अगर मेरी ज़िंदगी ने मेरे साथ वफा की तो फिर मैं रात के 11 बजे डेली बेस पर मैं रात को लाइव ऑन हुआ करूँगी। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये चाय की रेसिपी पसंद आएगी। तो दूसरों के लिए भी आसानियाँ करें, अल्लाह ताला आप पर आसानियाँ करे। अपना भी ख्याल रखें, दूसरों का भी ख्याल रखें। मेरी तरफ से दुआ भरा अस्सलामु अलैकुम।